2 दिन से क्यों नहीं आए तुम? ये लो। बस मैं आपसे नाराज हूँ, 2 दिन से आप आए क्यों नहीं? बताओ, मैं आपसे नाराज हूँ, 2 दिन से आप क्यों नहीं आए मेरे घर पे? 2 दिन से मैं वेट करती थी आपका। जाओ, मैं आपसे बात नहीं करती। अब क्यों आए मनाने? नहीं, मैं आपको माफ नहीं करूंगी। जाओ, बोली ना, नहीं माफ करूंगी। जाओ, इतना जाओ, मैं आपसे बात नहीं करती। जाओ, नहीं, मुझे बात नहीं करनी आपसे, बिल्कुल भी बात नहीं करनी। मैं आपसे गुस्सा हूँ। नहीं।